अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब खराफियत से होंगे। तो दोस्तों आज के व्लॉग का आगाज़ करते हैं। आज दोस्तों बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और अभी भी मिदम मिदम बारिश की बूंदें बरस रही हैं। तो दोस्तों व्लॉग का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो ये दोस्तों सामने देखें, ये बहन से मज़े से बारिश में बैठी हुई हैं और ये दोस्तों आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये हवा भी चल रही है। और ये हमारा जो दोस्तों जो दरख्त था ये टूट गया है। ये देखें, ये सब का सब टूटा हुआ है। और दोस्तों ये लटके पे की हालत देखें। दोस्तों बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और तेज़ हवा भी काफ़ी थी, तूफान सा भी आया है। और वो दोस्तों वो हमारी भेड़ बच्चे देने वाली है। देखें दोस्तों ये 2 दिन तक दे दी माशाल्लाह से। ये गुड न्यूज़ है एक। और उसके अलावा और दोस्तों देखें कबूतर मस्ती वगैरह कर रहे हैं। अभी दोस्तों कुछ थोड़ा सा बेहतर हुआ है तभी कबूतर बाहर आ रहे हैं, नहीं तो दोस्तों हमारे 2 आसमानी कबूतर बाहर आ रही थी। दोनों बड़ी मादियाँ थी और वो उड़ रही थी, तो वो पहले ही आई हैं। वो दोस्तों देखें कुछ वहाँ पर बैठे हुए हैं। ये दोस्तों देखें कबूतर सामने बैठे हुए हैं लाइन में, और कुछ ये बैठे हुए हैं ऊपर। और दोस्तों ये तो वो थे जो अंदर थे, इनमें वो सिर्फ शराजी पट्टे बाहर आ रहे थे, वो भी देते रहे हैं। बाकी सब के सब ठीक थे। और ये दोस्तों ड्राइंग भी माहौल को एंजॉय कर रही हैं माशाल्लाह से। ये दोस्तों देखें, ये दोस्तों मुटैन ने जड़े के बाहर आए हैं बच्चे। वो जो दोस्तों सफ़ेद बैठा हुआ है वो तरफ, वो दोस्तों बड़ा नारा है। और ये जो ब्लैक और ये वाइट है, ये दोनों इसके बच्चे हैं। दोस्तों ये दोनों बहुत प्यारे हैं। ये देखें इसके आप दिल भी है मोढे पर, शोल्डर पर। और इसके अलावा दोस्तों कबूतर सभी के सब भी बहुत मज़े में है। वो देखें वो नरमस्ती कर रहा है। ये दोस्तों इसकी मस्ती भी देख लें। और दोस्तों याद हो चाहिए कौन सा नारा आपको। ये देखें इसने उस बच्चे को नीचे गिरा दिया है और अब भी मस्ती कर रहा है माशाल्लाह। दोस्तों काफ़ी मस्ती में है। तो दोस्तों आज बहुत अच्छी बारिश हुई है, ये तो मस्ती करता रहेगा। और दोस्तों ये देखें, ये लाल वाली मुर्गी जो हमने पीले मुर्गे के साथ लगाई थी दोस्तों, इसने तोड़ दी है। और अभी आज दोस्तों ये भी फुल गिली हुई है, ये भी सही नहाई है बारिश में, और वो मुर्गी भी सही नहाई है। दोस्तों ये मुर्गे को भी देख लें। और एक दोस्तों ये जो मुर्गी थी जिसके बच्चे थे दोस्तों मार दिया मैंने दोस्तों, अभी तक बच्चों को नीचे लिए हुआ है। और ये दोस्तों लटके नर की हालत देखें। और दोस्तों काफ़ी ज़्यादा भी बदल है, बादल वो देखें हर तरफ दोस्तों बादल ही बादल है। तो ये रही दोस्तों आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ तो पसंद आई होती है। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।